Chicken fingers at home by DNA House. अगर आपको हमारी वीडियोस अच्छी लगती है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन का बटन प्रेस करें ताकि हमारी हर नई वीडियो आप तक सबसे पहले पहुंचे। तो सबसे पहले एक बोल में आधा किलो चिकन का कीमा ऐड करेंगे। फिर इसमें 1 चम्मच अदरक लहसुन और हरी मिर्चों का पेस्ट ऐड करेंगे। इसके साथ इसमें आधी चिकन क्यूब ऐड करेंगे। फिर इसमें 1 खाने का चम्मच केचप और 1 खाने का चम्मच सोया सॉस ऐड करेंगे। 1 चम्मच कुकिंग ऑयल और 2 खाने की चम्मच कॉर्नफ्लोर ऐड करेंगे और इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। फिर इसमें 1 टीस्पून सुर्ख मिर्च, आधा टीस्पून काली मिर्च और हस्बे ज़रूरत नमक शामिल करेंगे और फिर से इसे मिक्स कर लेंगे। अब इन्हें अपने हाथों की मदद से फिंगर्स की शेप दे देंगे। इस वीडियो को एंड तक जरूर देखिएगा और लाइक करना मत भूलें। शेप देने के बाद इन्हें 1 घंटे के लिए फ्रीज कर लेंगे। फ्रीज करने के बाद इस पर अंडे और ब्रेड क्रम्स की कोटिंग कर लेंगे। अब इन्हें मीडियम फ्लेम पर फ्राई करेंगे। गोल्डन ब्राउन होने के बाद इन्हें एक प्लेट में निकालें, सर्व करें एंड एंजॉय। अगर आपको हमारी ये रेसिपी अच्छी लगी है तो इसे अभी लाइक करें और कमेंट कर ज़रूर बताएं।